वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज ब्लॉग मुझे डिटेल शेयर करी। फाइनाली मु दुकान आसी पहुँची गली। देखो ए कम आसीगला चार्जिंग फॉल्ट अच्छी देखो कार कम आस भाई आसी पहुँची गले आम पाखे कंप्लीट करके आपको डिटेल शेयर कर। এটা কোটি ଦେଇଥିଲ ବୋଧେ ବନେଇବା ପାଇଁ पी नहीं सकता इसमें सी पिन नहीं लगेगा। लगेगा लेकिन बोर्ड के लिए सही नहीं है। बैटरी खराब है बैटरी सही चलता है भाई। फूल गया है बैटरी। बैटरी तो चलता ही नहीं है। स्टिकर ये निकल गया। इतना ही खोलते हैं ना सर। इतना खोलने से नहीं होगा। बैटरी का डिस्कनेक्ट करने के बाद काम करना चाहिए। ये वाला निकलने से भी आपका बैटरी नहीं निकलेगा। बैटरी एकदम ये वाला फूल गया बैटरी। କାମ ହେଇଗଲା। ଆଉ ତ କିଛି ମୋର ଦରକାର ନାହିଁ। ଓଟିପି ଯିବ। ଓଟିପି ଯିବ। फाइनाली खोलीगला। चार्जिंग सॉकेट देखो केमती अच्छी। ये स्क्रू गुड़ा आर नु
ଖାଲି ସବୁ କାମ ସରିଲା ପରେ ଏବେ ପୁଣି କ'ଣ କରିବା? ଏବେ ଘରକୁ ଯିବା, ଘରେ କ'ଣ କ'ଣ ହେଉଛି ମୁଁ ଡିଟେଲ୍ ସେୟାର କରିବି ଆଉ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଡାଲମା ତ ବହୁତ ଭଲ କଥା ଓଜାଡ଼ିବେ ଝୋଳ ଓକେ ଝୋଳ ବହୁତ ଟାଇମ୍ ଲାଗିବ ଦାବି ଦେବେ ଆସିଗଲା ଝୋଳ ଫଳ ଫଳ ଆସିଯାଇଥିବ ଉଠେଇ ଦେବେ। ଆଉ କ'ଣ କରିବେ ଭାତ ଆଣିବେ ମୁଠେ ତାପରେ ପକେଇଦେବେ ଦେଖିବେ ମୁଁ ପକେଇବି ଆଉ କ'ଣ କରିବେ ସାଇଡ଼୍ ନେଇଯିବେ ଆପଣ ଯେତିକି ଭାତ ଖାଇପାରିବେ ଆଉ ସେଇ ଅନୁସାରେ ପକେଇବେ। ତାପରେ ଟିକେ ଲୁଣ ନେବେ ଧଳା ଲୁଣ ତାପରେ ଏମିତି ଚାଟ୍ ଭଳିଆ ପକେଇବେ ଆଳୁ ଚଟଣି ଟିକେ ନେବେ ଏମିତି ପକେଇବେ ତାପରେ ଟିକେ ସେଉ ନେଇ ନେଇଯିବେ ଟିକେ ବହୁତ କମ୍ ଅଛି ମୋ ପାଖରେ ନେଇଯିବେ ତାପରେ ଏଇ ପାମ୍ପଡ଼ ଦେଖିପାରିବେ ତାକୁ ଏମିତି କରିବେ ଏମିତି ଏମିତି କରିଦେବେ ଏମିତି କରିଦେବେ ମୁଁ ଟିକେ କରିଥିଲି ଆଉ ଟିକେ ମିଶାଇ ଦେଇକି ଆସେ ଆଉ ଜାଲି ପାମ୍ପଡ଼ ଦେଖିପାରିବେ ଏଇ ଯେଉଁ ପାମ୍ପଡ଼ଟାକୁ ଟିକେ ଖାଇଦେବେ ତାପରେ କ'ଣ କରିବେ ସବୁ ଏମିତି ଗୁଣ୍ଡ ଗୁଣ୍ଡ କରିଦେବେ पकड़े तब आउट के टेस्ट देते पूरा आउट के देते स्वाद अनुसार स्वाद उसके बाद जो दाल में आलू पड़तो आलू तब मिसे देता स्टार्ट अबे है ना तो चकुड़ी बोलो रे तब चकुला पर कौन करिवे आउट के लूण स्वाद अनुसार पकेइबे এই যে নুনটা পকাউছ তো মা মানুষ জানিয়ে দরকার মা মানে জানে তোমার হ্যান্ড କରିଦେବେ ଆଉ ଟିକେ ପାମ୍ପଡ଼ ଖାଇଦେବେ ପଡ଼ିବ କାହିଁକି ଏତେ ୱେଷ୍ଟ ହେଉଛି ସେ ପାଟି ଯାଏ ଏବେ ଏଠି ଡାଲମାରେ ଖୋଜିବେ କ'ଣ ଅଛି ଆହୁରି ପକେଇବେ ପକେଇ ଚାଲିବେ ତାପରେ କ'ଣ କରିବେ ବୋଧେ ଆଉ ମିକ୍ସ କରିଦେବେ ଯାହା ଅଛି ମିକ୍ସ କରିଦେବେ ଆଳୁ ଚଟଣି ବେଶୀ ମିକ୍ସ କରିବେନି କାହିଁକି ସେଟା ମାନେ पेटू कौन कर दो ठीक है 1 2 टाइम करिए गोटे मुठा करिए एंड करिए टेस्टी आपण मैंने देखी पार्थिबे कृष्णार स्वादिष्ट खाइबा जोटा कि चकुड़ा खाइबा एटार कौन ना आपण देइछन जो मैंने नॉनवेज खाऊँ ओके वो बोले ये रेसिपीटा वेज बोले पूरा पूरा मिक्स वेज मिक्स खाइबे और बहुत स्वादिष्ट पूरा मधुर और तुम खाइबे रेकर्डिंग होउची सब आज से किछि नष्ट करिवेनी सब खाइबे जेतु से चकुड़ुचंदी भात थाली की आज से क्लियर करिवे गाइस से सब आज क्लियर करिवे गाइस देखंतु से कोन कहउचंदी बे हम हम एथरे अलगा खाइबे सेटा अलगा खाइबा वर्षा होची वर्षा जस्ट कमिला ए भाली दुकान घर पहुंचीबा ए विश्वाल दुकान जीवा। हेलो गाइस मैं हूं आपका फेवरेट यूट्यूबर इन एवी माय लाइफ माय स्टाइल में और देखो तो ये होगा भाई अभी ब्लॉग हो रहा है भाई ऊंचे से कितने ऊंचे है हमारे भी घर खाई पर खाओ जो देखिए दुकान काम सारी के भाई आसी गेले भाई हम काम दुकान काम सारी पूरा आसी गलानी पूरा सोइलेन खड्डा खड्डा ऊपर पूरा सोइलेनी मते धरै दिजन फोन ब्लॉक करे पे आओ मते भलो देखौ न खराब देखौ ये कहते कला पकड़ी गले या और फैन देखि पते फैन पकना तो फैन पकने पे माउटे स्टार्ट कुछ गाइस अभी फैन के पास लेके जाता है और ये फैन हमारा पास हो जाओ और यहाँ पर टच करेंगे ये लो टच हो गया उसे ब्लेड में टच कराते हैं
लिख देते हैं सिनेमैटिक सॉन्ग दिखाने। ये कौन है? और ये वाला फैन को टच कराता है जो कि बहुत ही ऊंचा है। लोग ये स्टार्ट हो गया। ये भी अभी सिनेमैटिक सॉन्ग हमारे भी कैसे खा रहे देखते हैं। सिनेमैटिक सॉन्ग देख पाते हो गए आप गाइस, बहुत और कहाँ खा रहे हैं देख पाते हो गए। एंड ये है और ये है हमारा सिनेमैटिक सॉन्ग। अच्छा लगा तो बोलना भाई। इसको थोड़ा सा ऐसा करते हैं, ऐसे करते हैं। अब भी ये नीचे वाला व्यू करेगा, जिस तरह का करते हैं नीचे वाला व्यू करेगा। अब इसको इसका लाइट ऑन हुए नहीं मुझे जो फैन में बोलती लगू तार ऊपर लाइटा स्क्रैच आसीगला। अब भाई कहते तमें किणी लगी स्क्रैच आनीदेला। देखिए व्यू देखिए केम खाऊँ। तो फर्स्ट आम फोन को करा पड़े एंगल करा पड़े थोड़ा सा ढीला करता है, ढीला कर लो हो गया। ऐसे कुछ कर लेते हैं। ठीक है, मैं अभी कर आपको बोलता हूँ। ठीक है, कर बोलता हूँ। स्टार्ट गाइस। एंड अभी खड़े हैं, मैं बाद में तुमसे बोलूँगा। अभी बोलते हैं अच्छे से क्योंकि चले गए हैं। तो ईवी लुक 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 यहाँ पर देखो, यहाँ पर और यहाँ पर देख सकते हो। थोड़ा सा ढीला कर देता हूँ मैं इसको। ढीला करने के बाद जो वो भाई ये भाई प्लीज़ आप सपोर्ट करो। और एक दिन हम गोप्रो खरीदेंगे। नहीं, हम जब जाते हैं गाड़ी में तो आप देखोगे मैं फ़ोन से ही मैंने फ़ोन रे हमें वीडियो करूँ। आप बहुत फुल सपोर्ट दिंतु नहीं आम गोटे गोप्रो किनीपर ना। हाँ, सब्सक्राइब करूँ, लाइक करूँ, व्यूज जिते बढ़े पारती और सब्सक्राइब ग्रो करूँ। मोर गोटे सब्सक्राइब मैंने मोर गोटे खोलची आपको क्या बोलते हैं इसको, डिस्ट्रीब्यूशन क्या बोलते हैं, कमेंट में मिल जाएगा। कमेंट में जाकर देख लेना मेरा चैनल का लिंक। प्लीज़ उसमें ही सपोर्ट दिखाओ। बहुत मेहनत कर रहा हूँ गाइस। एक वीडियो में वो 206 व्यूज समथिंग है। मैं अभी देखा नहीं है ठीक से, मैं जाकर देखूँगा अभी। प्लीज़ भाई सपोर्ट करो। आम गोटे गोप्रो किनीपर गाइस हमन देखि परथि गोटे छोटो पिला भी गेमिंग चैनल खोली सरले आ आपण ताको सपोर्ट करू। जोड़े कमेंट रे मिल जीवो। प्लीज आइकि कमेंट रे मिल जीवो डिस्क्रिप्शन। तो इंग्लिश पूरा उडुची 100 ରୁ 100 तो मोर गेमिंग चैनल खोलची यूट्यूब रो भाई टी गेमिंग गोटे चैनल खोलची ए पाटोडी। हेलो गाइस हमन देखि परथि एते छोटो पिला भी गेमिंग चैनल खोली भी चैनल को ग्रो करंतु सपोर्ट करंतु। डिस्क्रिप्शन में हेलो गाइस एकेबी माय लाइफ माय स्टाइल गोटे ब्लॉग। तो मु गोटे चैनल खोलची कृष्णा गेमिंग नारे आ सेडा मु लिंक दे देबी डिस्क्रिप्शन रे। प्लीज जाई के सपोर्ट करंतु, सब्सक्राइब करंतु, गोटे कमेंट करंतु, हम भाई को गोटे लाइक करंतु आ व्यू भी बढ़ांतु। सपोर्ट न ले बढ़ी परिबन। आपण ए कैमरा को न नै कुआड फ्लुछन बहुत नाच गीत हो गला। हमर कृष्णा चैनल विषय कथा आपण ये कोन चैनल विषय। तो वो चैनल लाला कृष्णा गेमिंग जोड़ा की लिंक में कृष्णा इभिरो और इका एकेबी माय लाइफ माय स्टाइल रे खेला अब WWE वर्सेस मी एंड ईबी। देखते कौन जीतता है। मु हेली रोमांटिक फोटोटा झाड़ी के कृष्णा मोबे जॉन सीना स्टार्ट। कृष्णा फोटो झाड़ी के कहली का पालो आसु पुन तो मामा दबो कते बसे कते भी गोटे चोक देखो कोन होउची नो देखो कृष्णा कौन से होउचो लास्ट ब्रो। ओ मानो मार
देखु पारथिबे तालिया लुचैतबा पिला देखि पारते एक ये पूरा पुतो देबी रूपा पिंटूर सान भउनी ते चोक्सलाम दिया बेटा मतलब हां इरी पॉज करा स्टार्ट करा गला बे गोटे राउंड बे सही देला आइले दिया हो तांकू अंडरटेकर मारो ओ मेन पार्ट पोती दिले गाइस मेन पार्ट पोती दिले এই যে রাউন্ড वन ए पुणी उठी गले बे आउतरे गय ना स्टार्ट हो आउतरे अगा आउ स्टार्ट हो आकु नंबर उठी के होची हमर एठी रातु से मारछ हमर एठी गेले अपन होची राइट पुणी स्टार्ट डब्ल्यूडब्ल्यू करबे देख पड़ते मु रोमांटिक सीरियल जानछि ना ये मारो मारो अरे भाई दिव्या तो आज ना पड़ा के देखंतु रूपा पिंटू खुशी एक्सप्रेस जो भौणी हमर एठी पळे आछंती एटा सियर अपलोड हो अगर टोर्नाडो मुक्ति आवो आज टोर्नाडो मुक्ति आवो यो ମାନେ କୃଷ୍ଣା ମଜା କେନ୍ କରୁ ଏତଳେ ବାହାରି ଯିବ ନା ସେ ନାମ ନଉଥିବ କାକରେ ପୁରା ଉତ୍ତର ତଳକୁ ଆସି ପୁରା ବନ୍ଦ କାକରେ सेमती तो तार बंद एबे पूरा बंद ओ आउ गोटे इवी आउ एथर विन हेले इवी हाउ ना टिक टिक हैनी मुटी देबे मोडरे ये पूरा रियल डब्ल्यूडब्ल्यूएफ अपन देखि पारथिबे स्टेज तांको पई तयारी हिची पूरा गदीर स्टेज ओरिजिनल स्टेज ये खली सहित जॉन सीना लड़ुचंदी खली के मारिकी गली देले जॉन सीना मारुचंदी बे जबरदस्त खली माड़ खाई के तले पड़ीचंदी खली बहुत खाइलेनी जॉन सीना बे उठी के छिड़ाले एबे खली उठिले पुणी जॉन सीना तांको पकई देले तळकू देखंतो एबे खली उठी के आसिले जॉन सीना मारी मारी चलचंदी खली कहते मार खली पैंट बहुत सुंदर पैंट देखी पारे जॉन सीना पैंट को टाण ले जॉन सीना मारी मारी धोड़ ନୂଆ କୁଡି କୃଷ୍ଣା ଡାକିବେ क्या ଫଟୋ ସଜାଡି ଯେମିତି ସାଇଜ କରିଥିଲି ओभर रही गलानी एडिट करू करू आखि लगी जाइଥିଲା पुणी उठिकी आउ थे एडिट करिया पड़ुची कंप्लीट करिकी पुणी देखा नेक्स्ट ब्लॉग रे रहूची बाय बाय।